अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करता हूँ सब ठीक होंगे। तो अल्लाह का करम है, मैं भी ठीक हूँ। और आज की वीडियो बहुत ही खास होने वाली है। तो आज की वीडियो ये है, आपने हमारी गाड़ी देख ही ली होगी कितनी गंदी है, मैली है। और बहुत दिन से ना इसको धोया नहीं है। तो आज मेरे तो थोड़ी सी इधर चोट लगी हुई है, जिसकी वजह से मैं खुद नहीं धो पा सकता। और हम जा रहे हैं इसकी सर्विस कराने। मेरे साथ हैं मेरे भाई और मलक साहब, ये आ रहे। मलक साहब मेरे भाई। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दोस्तों, तो आज मेरे मतलब के कपड़े बिल्कुल ही गंदे और ख़राब हैं। मैंने अपने बैग के अंदर जो है ना अपने वो दूसरे कपड़े जो मतलब धुले हैं वो डाले हैं। और ये मेरा बैग है, स्कूल बैग। ये मतलब कि छुट्टियाँ हुई हैं तो पहले का ख़राब था। आज मैं इसे धोने जा रहा हूँ। मैंने कहा इससे भी धोएंगे, नहाएंगे। चलो ठीक है, पहले टरबाइन के लिए थे अपन। तो दोस्तों, अभी हम लोग जा रहे हैं एक टरबाइन पे। नहीं, पहले गाड़ी की सर्विस कराते हैं। नहीं आप लोग बताएं क्या करना चाहिए। मैं तो कहता हूँ पहले नहाने पहले तो नहीं जाना अगर शैम्पू नहीं है तो यहाँ से ले लेते हैं हम, इधर से कुछ खा पी लेते हैं। ये हमारा भाई है, ये खड़ा हुआ है। वालेकुम। गुंगी मुर्गियाँ तो नहीं। ओके जी। गाइस ये है गांव का, ये लिखा हुआ है कि आप वादी हसन शाह हुसैन मौला से प्यार करना। तो गाइस हमारे बाइक में पेट्रोल ख़त्म हो चुका है। तो यार पीछे से बाइक आ रही है, इधर से मिल जाएगा। लीटर कर दो, लीटर कर दो पेट्रोल। रज़ो है वो जिंदा थकी है। अल्हम्दुलिल्लाह जिंदा बैठा। मलक साहब कह रहे हैं कुछ पंजाबी वाले बिस्किट ही ले कुछ 5 रुपये वाली बिस्किटियाँ लिया मतलब मेरे कहने का मतलब है कि 5 रुपये वाला बिस्किट 5-10 वाला हो जाए। अच्छे वाला बिस्किट मिल रहा है आज 5 रुपये। मैं तेन खवावा बड़ा बिस्कुट कल तरह समझ ले 20 रुपये वाला। मैं क्या मैं पैसे देना वो तो मुझे और सट्टे हैं उस्ताद जी। आगे हो जाओ भाईजान, एक मिनट सबर। आगे मुझे इधर छोड़ना नहीं है, आगे चलो जी भाई। प्लाइड फोर सट दे और रोड पे आया क्या बात।
डलवा लिया इसमें आधा लीटर पेट्रोल का डलवा लिया हमने। इतना दूर नहीं जाना, बस शहर तक जाना करमपुर में और यहाँ नहाने के लिए बस। ओए अभी मैं गिरने वाला था, आप लोगों को पता है। गाइस हमें इधर पता चला है, इधर ना बहुत बड़ी टरपाइन है। एक तो आप लोग देख सकते हैं, इधर आ गए हैं हम टरपाइन है कुएं तो ओ इधर से जाने दो। पाँव ऊपर ओए गाइस ऐसे मत बजती है मोटरसाइकिल की। गाइस इसमें हम नहीं नहा सकते क्योंकि इसमें उन्होंने डाले हुए हैं, कंडे डाले हुए हैं। गाइस तो ये देखें कि ये इस ट्यूबवेल पे अनार का एक पौधा लगा हुआ है। इस पे ये देखें ये अनार लगे हुए हैं, ये देखें ये अनार लगे हैं। फिलहाल छोटे हैं अनार, यूं ही बड़े होंगे तो यहाँ पे बहुत सारी वहाँ ये देखें बहुत ही प्यारा व्यू है। अच्छा ये देखें माशाल्लाह से, ये देखें ठीक है ओके। ये जी यहाँ पे जामुन का पौधा लगा हुआ है, इस पे भी कच्चे छोटे जामुन लगे हुए हैं ठीक है। ये जी फालसे का पौधा है, देखिए मलिक साहब आ रहे हैं पानी के अंदर से बाइक लेके। चलो चलो मलिक साहब जल्दी कम हेयर। गाइस अब हम जा रहे हैं शहर करमपुर में, और अब हम जा रहे हैं शहर जाते हुए वक्त उधर मतलब करमपुर जा रहे हैं। जाते हुए वक्त रास्ते में एक टरपाइन आती है, वो भी मतलब मज़ा कराती है बहुत ही ज़्यादा। मतलब इधर गहरी नहीं है, बस थोड़ी सी गहरी है तो मज़ा उधर भी बहुत आता है। डिज़ाइन वगैरह उन्होंने बनाए हुए हैं तो उधर जा रहे हैं हम नहाने के लिए। और आगे जाके थोड़ा सा शहर भी थोड़ा सा मतलब 1-2 किलोमीटर का सब फासला है, तो हम चलते हैं, अभी जा रहे हैं हम। रेस लगाई हुई थे, हम मार चुके हैं गाय।
ये गाइस ये आगे ये पुल जो हमारे घर को जाती है। गाइस वो रहे हमारे घर और यहाँ से आप लोगों को नज़र नहीं आ रहे होंगे। अभी हम धूप में आहिस्ता आहिस्ता जा रहे हैं, पता नहीं क्या मसला है। मैंने कहा आहिस्ता चलाओ, उसने फुल आहिस्ता कर ली। ये देख सकते हैं गाइस आप। मज़ा आ रहा धूप यार मज़ा आ रहा धूप में। शुक्र है अभी इन्होंने कुछ आगे ना एक थोड़ी सी बढ़ा ली है। ओए ये चल रही है इस पे नाल। मैंने जनाज लाके ये सही है गाय। मैंने नहीं पता, इधर ले गया इधर। ऐसे खड़वाओ उधर आराम से। मार दो जवानों छलांगा, पता लगे आज हैं। जाने दो मलिक साहब, आज तो पता लग जाए। कलाबाजी एक होनी चाहिए। मेरे पकड़े हैं नई स्टेटमेंट। ये हम हैं, ये हमारे फ्रेंड्स हैं और हमारी पार्टी हो रही। इसमें पार्टी हो गई थी। अरे बाबा मुँह से सुपारी निकाल के बात करो बाबा। बहुत मजा आया। अब मैं भी जा रहा हूँ गाइस। अल्लाह करे मेरा कैमरा ना गिर जाए, बस मैंने ना अड़ा के रख दिया है कहीं बाइक पर, और अल्लाह खैर करेगा। गाइस अब मैं जा रहा हूँ गाने के लिए। और
गाइस मैंने तो एक्चुअली नहा लिया है और वो निकलने के वाले हैं, तो हम चलते हैं बाइक वॉश कराने के लिए। तो गाइस ये अभी भी नीरज है, ये बाहर ही नहीं निकल रहे। ओ यार बाहर निकल आओ यार, फ़हीम भाई, फ़हीम यार आ जाओ जल्दी जल्दी। गाइस मलक साहब कपड़े चेंज कर रहे हैं। उतर ही नहीं रहे कपड़े, गीले हैं ना इसीलिए। बॉडी बिल्डर हो गए हम। हो वो तो आगे चले गया फ़हीम। फ़हीम भाई तो मज़े ले रहे हैं, झूठे ले रहे हैं, टाइम पास हो गया, बस चल रहे हैं हम। बस ये मलक साहब ने कपड़े चेंज कर लिए हैं, तो अब बस बैठने लगे हैं और हम चलते हैं। रुको ओ रुक जाओ, सो गया। ओए फ़हीम भाई इधर आओ। तो गाइस हम शहर में आ चुके हैं और हम जा रहे हैं बाइक जिधर वॉश होती है उधर जा रहे हैं हम। जाने दो वो आगे दुकान। गाइस हम आ चुके हैं शॉप पर, वो बाइक वॉश। मलक साहब जाके बैठ गए हैं। और डेवल चल रही है। मोट मंडो डिब्बी आप तो उसका हो गया।
क्या बात है, हमारी गाड़ी हो चुकी है लश पश। अब चाबी आ गई है मेरे हाथ में। अब गाड़ी घर मैं लेके जाऊंगा, क्योंकि जो मेरे भाई हैं वो थोड़ी सी पकाते हैं, तो मैंने अभी वॉश कराई है, तो इसीलिए जो कि गंदी ना हो जाए। आज का व्लॉग इधर ही ख़त्म करते हैं। हमारा काम हो चुका है और हम जा रहे हैं घर, और गुड बाय।